भाई अगर अपनी जिंदगी प्यारी है ना तो एक कौवे से कभी भी मत भिड़ना, क्योंकि कौवे का जो दिमाग होता है ना, एक 5 साल के बच्चे के बराबर उसमें ना दिमाग होता है भाई। ये ना एक लकड़ी से हुक बना लेता है बक्स को निकालने के लिए। यहाँ तक कि कुछ कौवे है ना कार का यूज करते हैं नट को तोड़ने के लिए। कौवे है ना नट को रोड पे बिछा देते हैं एंड वहाँ से ना कार का गुजरने का वेट करते हैं एंड जैसे वहाँ से कार गुजरती है ना एंड नट टूट जाते हैं ना, उसके बाद में उसको खा लेते हैं भाई। अगर आपने एक कौवे को उंगली करी ना तो भाई कौवा आपके चेहरे को ना जिंदगी भर नहीं भूलेगा। कई सालों बाद भी अगर आप उसके पास पहुंच गए ना तो आपके चेहरे को ना याद रखेगा भाई। और इसके पास जो कुछ भी होगा ना उससे आपको परेशान करने का तरीका ढूंढ लेगा एंड आपको परेशान करके रहेगा। सबसे पहले तो अपने दोस्तों को बुलाएगा, सब लोग है ना आपको झुंड में परेशान करेंगे। ये लोग है ना आप लोगों के ऊपर पोटी भी कर सकते हैं भाई। इसलिए भाई सब कुछ कर लेना लेकिन एक कौवे से कभी मत भिड़ना।